गुलशन ग्रोवर साहब का आवाज मैं निकाल रहा हूं। दुनिया के लिए बैडमैन, यहां पर तो सब लोग गुडमैन। अरे भाई गन्ना चूस के, लेकिन आप लोगों से उम्मीद करता हूं कि आप लोग वीडियो शेयर करोगे। और गुलबेटी लालटेन प्रकाश राज जी का आवाज में बोल रहा हूं। डायलॉग उनका, हे बाजीराव, क्या क्या मार दो काट दो, बिरयानी बना के खा लो वाला इंसान हूँ क्या? मैं हलवा हूँ? चीटिंग करता तू, चीटिंग करता। पहले भी 10 लोगों को बुलाया, मेरे को घेरा, मारने का प्लान बनाया था, फिर से मारने का प्लान करता है, चीटिंग करता। ये बाजीराव छोड़, मेरे को छोड़ दे। या आली रे आली, आज माझी बाजी आली है, कल तेरी आएगी। क्या करेगा तू? कुछ भी करने का था, लेकिन जयकांत सिगरे का को हॉट नहीं करने का था। समझा क्या? समझे नहीं?